We greet you all in the precious name of our Lord and Savior Jesus Christ. Hamara Prabhu Prabhu Yeshu Masih ke naam se aap sabon ko hum shubhkamnaen dete hain. And we welcome you to this series of studies on the second coming of our Lord and Savior Jesus Christ. Hamare Prabhu Yeshu Masih ke dusre aagman ke bare mein jo kramanusar adhyan hai usme hum aapka swagat karte hain. The caption for this study is the lost chapter. और इस अध्ययन का शीर्षक हमारा है अंतिम अध्याय. We got three topics. हमारे पास तीन विषय है. The lost chapter of the world. संसार का अंतिम अध्याय. The lost chapter of Israel. इज़राइल का अंतिम अध्याय. The lost chapter of the church. कलीसिया का अंतिम अध्याय. The reason for choosing this topic. और कारण यह है कि हम लोगों ने इस विषय को चुना. When you read 1 Corinthians chapter 10 verse 32, जब हम लोग पहला कुरिन्थियों उसका 10वां अध्याय 32वां पद को पढ़ते हैं, there we see the people of the world is divided into three major human groups. सारे संसार के लोगों को तीन प्रकार के विभाजनों में विभाजित किया गया है. The first group is called Jews or Israel. पहला झुंड का नाम है यहूदी या तो इज़राइली. And God has got very special, specific plan, program, prophecies, promises concerning that group, Israel. और इस झुंड के बारे में परमेश्वर के पास कई एक प्रतिज्ञाएं हैं, कई एक भविष्यवाणियां हैं और कई एक कार्यक्रम हैं उन यहूदी लोगों के बारे में. And the second group is called Gentiles. दूसरा झुंड का नाम है अन्य जाति, नॉन इज़राइल. और कहने का मतलब गैर यहूदी. All those who don't belong to the race of Israel. जो इज़राइल गोत्र में सम्मिलित नहीं हैं, उन लोगों के बारे में कहा गया. They all are God's people. वे भी परमेश्वर के ही लोग हैं. We all are created by that one Almighty God. यानी कि वे सब कोई उस सर्वशक्तिमान परमेश्वर के द्वारा ही सृजे गए. And God has got a very specific program, promise, prophecy, predictions concerning this group called Gentiles. और इस झुंड के बारे में भी, यानी कि अन्य जातियों के बारे में भी परमेश्वर के पास एक खास कार्यक्रम है, खास भविष्यवाणियां हैं. And the third group is called the church. तीसरा झुंड का नाम है कलीसिया. Or the church of God. या परमेश्वर का कलीसिया. And they are not Jews. और ये लोग यहूदी नहीं हैं. They are not non-Jews. ये लोग गैर यहूदी भी नहीं हैं. They are neither Israel nor non-Israel. ये ना तो इज़राइली हैं या गैर इज़राइली हैं. They are taken from Jews and they are taken from Gentiles and made one group. ये यहूदियों से भी लिए गए हैं और गैर यहूदियों से भी लिए गए हैं और एक बनाए गए हैं, वो परमेश्वर का कलीसिया है. This called out group, this chosen group is called the church of God. और ये बुलाए गए झुंड, ये चुने हुए झुंड, इसको परमेश्वर का कलीसिया कहते हैं. How we call them Christians. या हम उन्हें बुलाते हैं मसीही. So there are specific prophecies, predictions, promises, plan, program concerning these three groups. और इसीलिए इन तीन झुंडों के बारे में अलग अलग प्रकार के भविष्यवाणियां हैं, अलग कार्यक्रम हैं, अलग प्रतिज्ञाएं हैं, ये सारी बातें उनके लिए हैं. In the first topic, we studied about the lost chapter of the world. पहला विषय में हम लोगों ने देखा उस शीर्षक के तले बातों को कि इस संसार का अंतिम अध्याय. When we read the Bible prophecies with reference to the historical events, जब हम बाइबल के भविष्यवाणियों को उन ऐतिहासिक घटनाओं के साथ मिला करके पढ़ते हैं, we understand that we are at the lost chapter of this world. इस बात को हम समझ पाते हैं कि हम इस संसार के अंतिम अध्याय में पहुंच गए हैं. The lost kingdom is born. और अंतिम साम्राज्य जन्म लिया है. And out of this lost kingdom, the eighth one, the Antichrist will come out. और इस अंतिम साम्राज्य में से फिर से आठवां वो मसीह विरोधी का जो साम्राज्य उठेगा. When we know that we are in the final kingdom, the seventh kingdom. जब हम इस बात को जानते हैं कि हम लोग अंतिम उस साम्राज्य में, यानी कि सातवां साम्राज्य में हैं. Historically, ऐतिहासिक रूप में, we know that we are at the end time. हम इस बात को जानते हैं कि हम लोग आखिरी अंतिम दिनों में हैं.
This message is given today, that is 13th October 2012. और ये संदेश जो दिया जा रहा है 13 अक्टूबर 2012 को आज. Yesterday we are just getting the news about the Nobel Prize winners. और कल के दिन हम लोग ये जो नोबेल पुरस्कार पाने वाले लोगों के बारे में उनका नाम को जान रहे थे. Yesterday the Nobel Prize for Peace is given to European Union. और यूरोपियन यूनियन के लिए वो नोबेल पुरस्कार शांति के लिए दिया गया है. Generally the Nobel Prize is given to the individuals. दरअसल आम तौर से ये नोबेल पुरस्कार किसी एक व्यक्ति को दिया जाता है. Earlier there are occasions that the Nobel Prize was given to institutions. और कोई कोई संस्थान के लिए कुछ समय पहले दिया जाता था ये नोबेल पुरस्कार. And once the Nobel Prize was given to United Nations and its president. एक बार यूनाइटेड नेशंस के लिए और उसका राष्ट्रपति के लिए ये नोबेल पुरस्कार दिया गया. थ्री टाइम्स द नोबेल इंस्टीट्यूशनल नोबेल प्राइज वाज गिवन टू रेड क्रॉस सोसाइटी. संस्थान जब कहते हैं तो रेड क्रॉस सोसाइटी के लिए एक बार नोबेल पुरस्कार मिला. बट दिस इज द फर्स्ट टाइम द नोबेल प्राइज फॉर पीस is given to one nation. लेकिन ये पहली बार एक पूरे देश के लिए ये नोबेल पुरस्कार दिया गया है. What is the reason for that? और इसका कारण क्या है? What is the reason for that? इसका कारण क्या है? It is a 60 year of effort to make these warring nations as one nation again. ये 60 साल का प्रयास है कि इतने देशों को एक देश बनाने के लिए प्रयास और वो शांति का पुरस्कार. In the year 1950 में they formed a treaty called Roman Treaty. वे रोमी वाचा करके एक वाचा को बांधे. In year 1951 और 1951 में 6 European countries formed a coal and steel market. और ये यूरोपियन देश 6 देश मिलकर के एक कोल और स्टील का मार्केट बनाए. स्लोली दैट बिकेम एन यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी. और धीरे धीरे से वो यूरोपियन आर्थिक समुदाय बन गई. एंड इन 2010 इट बिकेम अ फुल फ्लज यूरोपियन यूनियन ए यूनियन ऑफ स्टेट्स. 2010 में ये बिल्कुल एक यूरोपियन यूनियन बन गया, यानी कि राज्यों का एक संगठन के रूप में ये लोग एकत्रित हो गए. Now we are living in the days of the seventh kingdom as it was predicted in the Bible. और हम लोग जैसे बाइबल में कहा गया है हम लोग जी रहे हैं उस सातवां साम्राज्य के समय में. And the eighth one shall come out of this seventh kingdom. और आठवां साम्राज्य इसी सातवां साम्राज्य में से उठेगा. So the Bible prophecies against the again the world events, we know we are at the last chapter of the world. इसलिए बाइबल का जो भविष्यवाणियां और आज के इतिहास दोनों को तुलना करके जब पढ़ते हैं हम समझ पाते हैं कि हम लोग अंतिम दिनों में जी रहे हैं, अध्याय में जी रहे हैं. And then the second topic we had, the history of Israel. और दूसरा जो विषय हम लोगों ने देखा ये इज़राइल का इतिहास है. The last chapter of Israel. और इज़राइल का अंतिम अध्याय. And we had 2 segments in it. इसमें भी 2 भाग हमारे पास हैं. The last chapter of the world we had 3 segments. और उस विषय में यानी कि संसार का अंतिम अध्याय उसमें हमारे पास 3 भाग हैं. When we were studying the last chapter of Israel. जब हम लोग इज़राइल के अंतिम अध्याय के बारे में सीख रहे थे. And we were able to see at any time, even the year 2012. The lost chapter of Israel, their lost 7-year period will begin. और हम लोग कभी भी ये शुरू हो सकता है, यानी कि वो 7 साल कभी भी शुरू हो सकता है करके उसमें हम लोग देख रहे थे. So when we see the Bible prophecies against the events of the world, और इसीलिए जब हम बाइबल के भविष्यवाणियों को देखते हैं इतिहास से तुलना करके, the lost chapter of the world will begin now. और हम जानते हैं कि संसार का अंतिम अध्याय शुरू हो जाएगी. And also the last chapter of the Israel is about to begin. और ये भी शुरू होने पर है, इज़राइल का अंतिम अध्याय भी शुरू होने पर है. So in this third topic we are going to see the last chapter of the church. इसलिए इस अध्याय में यानी कि इस विषय को हम देखने जा रहे हैं कि कलीसिया का अंतिम
अध्याय इन मैथ्यू चैप्टर 16 और जब हम मत्ती रचित सुसमाचार उसका 16वां अध्याय को निकालते हैं इन वर्स 18 और उसका 18वां पद में हम देखते हैं यू कैन टर्न विद अस टू मैथ्यू 16:18 आप हमारे साथ खोल सकते हैं मत्ती रचित सुसमाचार उसका 16वां अध्याय और 18वां पद जीसस टोल्ड पीटर और पत्रस से प्रभु यीशु मसीह ने कहा जीसस टेल्स एवरीवन ऑफ अस और वो हम सबको ही से भी कहते हैं एंड आई से आल्सो अनटू यू दैट थाउ आर्ट पीटर एंड अपॉन दिस रॉक आई विल बिल्ड माय चर्च एंड द गेट्स ऑफ हेल शैल नॉट प्रिवेल अगेंस्ट इट और मैं भी तुझसे कहता हूं कि तू पत्रस है और मैं इस पत्थर पर अपनी कलीसिया बनाऊंगा और अधोलोक के फाटक उस पर प्रबल ना होंगे as you are reading in Hindi, और जैसे हम लोग हिंदी में पढ़ रहे हैं यू आर पत्रोस और तुम पत्रस हो पत्रोस इज अ स्मॉल स्टोन और पत्रस जो है ये एक छोटा सा पत्थर है इट इज इन सिंगुलर और ये एक वचन में है यू आर जस्ट एन ऑर्डिनरी स्मॉल स्टोन तुम एक साधारण पत्थर हो छोटा सा अपॉन दिस पेट्रा और इस पेट्रा पर इट इज नॉट पेट्रोस ये पेट्रोस नहीं है वो यूनानी शब्द नहीं है अपॉन दिस पेट्रा और इस पेट्रा पर दैट्स अ प्लूरल और ये बहुवचन है दैट्स अ बिग बोल्डर यानी कि ये एक बहुत बड़ा चट्टान रूपी वेरी बिग बोल्डर और रॉक बड़ा चट्टान रूपी पत्थर है ये यू आर ओनली अ स्टोन तुम तो एक छोटा सा पत्थर हो एंड अपॉन दिस रॉक और इस चट्टान पर आई विल बिल्ड माय चर्च मैं अपना कलीसिया बनाऊंगा एंड द गेट्स ऑफ हेल शैल नॉट प्रिवेल अगेंस्ट इट और अधोलोक के फाटक इस पर प्रबल नहीं होगा व्हाट इज दैट रॉक और ये चट्टान क्या है अपॉन व्हाट रॉक द चर्च इज बिल्ड और ये चट्टान क्या है जिस पर कलीसिया बनती है इट इज ऑन द रेवलेशन दैट दिस जीसस इज सन ऑफ गॉड और इस प्रकाश के ऊपर कलीसिया बनती है कि प्रभु यीशु मसीह परमेश्वर का पुत्र है व्हाट डज इट मीन सन ऑफ गॉड और परमेश्वर का पुत्र का मतलब क्या है इट डजंट मीन देयर इज अ मदर एंड एटसेट्रा और इसका मतलब ये नहीं है कि एक माता है और वहां पे वो पुत्र है व्हेन वी से वी आर सन्स एंड डॉटर्स ऑफ भारत जब हम कहते हैं कि हम इस भारतवर्ष के पुत्र हैं पुत्रियां हैं वी आर सन्स एंड डॉटर्स ऑफ भारत माता और हम कहते हैं भारत माता के लिए हम लोग पुत्र और पुत्रियां हैं इट इज रबिश इट्स फूलिशनेस फॉर समबडी टू आस्क देन हु इज द फादर ऑफ अस और ये मूर्खता का एक सवाल होगा कि तब हमारा पिताजी कौन है करके पूछना ये एक मूर्खता का बात हो जाएगी इट्स एब्सोल्युटली एब्सर्ड टू आस्क इफ यू आर सन्स एंड डॉटर्स ऑफ भारत माता देन हु इज द फादर अगर आप भारत माता के बच्चे हैं तो तुम्हारा पिताजी कौन है करके पूछना ये गलत है और मूर्खता है When we say that son of God, और इसलिए जब हम कहते हैं हम परमेश्वर के पुत्र हैं, it is not to ask a question who is the mother. और तुरंत हमें ये नहीं पूछना है कि उसका माता कौन है. The literal meaning, how a Jew would understand that, हूबहू उसका जो मतलब है, जैसे कि यहूदी लोग उसको समझते हैं. Son of God in expression to say God revealed in flesh. दरअसल जब कहते हैं परमेश्वर का पुत्र इसका मतलब या व्याख्या इस प्रकार होगा परमेश्वर खुद शरीर में प्रकट होता है सो टू से सन ऑफ गॉड अ गॉड रिवील्ड इन फ्लैश दे मीन वन एंड द सेम और इसीलिए जब कहते हैं परमेश्वर का पुत्र या परमेश्वर शरीर में प्रकट होना ये दोनों एक ही बराबर है सो टू बिलीव दैट दिस जीसस इज गॉड रिवील्ड इन फ्लैश On that revelation, the church is built. और इसीलिए कलीसिया उस विश्वास पर बनती है कि परमेश्वर शरीर में प्रकट हुआ है. And Jesus calls that my church. और प्रभु यीशु मसीह उसको अपनी कलीसिया करके कहता है. It is not anybody else's church. वो नहीं कहते हैं या ये किसी और का कलीसिया नहीं है. It is his church. वो उसका कलीसिया है. That expression means. और इस प्रकाश का मतलब है. Something that he has bought. इसका मतलब ये है कि वो उसको खरीद लिया है. Something that is inherited. जिसको उससे हम पाते हैं. Something that belongs to him.
यानी कि उसका मीराज जैसे उसका है वो. That expression means, और इस प्रकाश का मतलब, something on which he has got complete authority and control. जिसके ऊपर उसका पूरा अधिकार और नियंत्रण है. It is my pen. ये मेरा कलम है. I bought that pen. मैंने एक कलम खरीदी है. I can do anything with that pen. मैं उस कलम के साथ कुछ भी कर सकता हूँ. I can give to anybody I want. मैं जिसको चाहता हूँ मैं उसको दे सकता हूँ. It's my pen. ये मेरा कलम है. It's my house. ये मेरा घर है. It belongs to me. ये मेरा अपना है. So this is my church, Jesus says. इसीलिए प्रभु यीशु मसीह कहते हैं ये मेरा अपनी कलीसिया है. It was bought by his blood. इसको उसने अपना खून से खरीद लिया. He paid the price for it. उसने अपने द्वारा वो दाम चुकाया. He is the only sole owner of the church. वो एकमात्र मालिक है कलीसिया का. Nobody has got a claim in it. और इसके ऊपर किसी और का हक नहीं है. It is a wrong expression. It's my church. बहुत बार ये मेरा कलीसिया कहना ये गलत है. It belongs only to Jesus and Jesus alone. ये यीशु मसीह का ही है, उसका अपना कलीसिया है. Jesus said, I will build my church. प्रभु यीशु मसीह ने कहा मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा. I will build my church. मैं अपना कलीसिया बनाऊंगा. So that Hindi word kalisia. और जब हम कहते हैं कलीसिया हिंदी में, इट कम्स फ्रॉम द वर्ड एक्लीसिया. और ये यूनानी शब्द एक्लीसिया से आता है. द वर्ड एक्लीसिया मींस, और एक्लीसिया जो शब्द है उसका अर्थ है द असेंबली ऑफ कॉल्ड आउट पीपल. और जो बुलाए गए लोग हैं उनका संगति. It has got a local church. यहाँ पे एक स्थानीय कलीसिया है. And it has got a universal church. और इसके लिए एक विश्व रूपी कलीसिया भी है. So when we say church, और जब हम कहते हैं कलीसिया, it is the assembly of called out people who believe that Jesus of Nazareth is God revealed in flesh. जब हम कहते हैं बुलाए गए लोगों का संगति या संगठन, तो वो लोग ये विश्वास करते हैं कि परमेश्वर शरीर में प्रकट हुआ. In the outskirt, please let me explain to you what a church is. शुरुआत में ही थोड़ा सा मैं आपको कलीसिया क्या होता है उसको बताने दीजिए. आई टू टेल यू व्हाट ए चर्च इज नॉट. या आपको ये मैं कह दूं कि एक कलीसिया क्या नहीं है. सो वी शुड हैव अ प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग ऑफ व्हाट ए चर्च इज. इसलिए हमारे पास कलीसिया क्या है वो समझ होना बहुत जरूरी है. नंबर वन, ए चर्च इज नॉट अ बिल्डिंग. और सबसे पहले एक कलीसिया कोई इमारत नहीं है. इट इज नॉट बिल्ट विद ब्रिक्स एंड बीम्स. ये ईंटों से और खंभों से बनाया हुआ इमारत नहीं है. दिस बिल्डिंग इज ओनली अ प्लेस ऑफ वर्शिप. ये इमारत मात्र एक आराधना करने का स्थान है. ए प्लेस वेयर वी कैन गैदर. एक ऐसा जगह है जहां हम एकत्रित हो सकते हैं. इट कैन बी अ ब्यूटीफुल ऑडिटोरियम. एक अच्छा सुंदर ऑडिटोरियम हो सकता है. वेल एयर कंडीशन, वेल फर्निश्ड. बिल्कुल वहां पे वो एयर कंडीशन और बिल्कुल स्वच्छ हो सकता है. इट कैन बी अ स्मॉल हाउस. या एक छोटा सा घर हो सकता है. इट कैन बी द हाउस ऑफ द पास्टर और वन ऑफ द एल्डर्स. हो सकता है उस पासवान का या वहां पे कोई जो प्राचीन है कलीसिया का उनके घर हो सकता है. और एज वी रीड इन द बाइबल, इट कैन बी अ स्कूल बिल्डिंग हायर्ड फॉर अ वर्शिप पर्पस. या ऐसा भी हो सकता है जैसे बाइबल में पढ़ते हैं कि कोई पाठशाला हो सकता है जिसको किराया पर लेकर के आराधना के लिए इस्तेमाल करते हो. इट कैन बी अ हट. या कोई झोपड़ी हो सकता है. इट कैन बी अंडर अ ट्री. या कोई पेड़ के तले हो सकता है. इट कैन बी बाय अ रिवर बैंक. या कोई नदी के तट पर हो सकता है. इट कैन बी एन अंडरग्राउंड. या कोई इमारत के नीचे गुप्त स्थान में हो सकता है. द प्लेस इज इमटेरियल. ये
जगह जो है इसका कोई परवाह नहीं है. इट कैन बी अ ओन प्लेस, इट कैन बी अ रेंटल प्लेस. ये अपना जगह हो सकता है या किराया पर लिया हुआ जगह हो सकता है. नाइदर द प्लेस नॉर द बिल्डिंग इज द चर्च. ये जगह या इमारत कलीसिया दरअसल नहीं है. नंबर टू, दूसरा, देन व्हाट इज द चर्च? तो कलीसिया क्या है? इट इज द असेंबली ऑफ सेंट्स. और ये संतों का एक संगति है. इट इज द असेंबली ऑफ सेंट्स. संतों का एक संगति है. इट इज नॉट ए बिल्डिंग. ये एक इमारत नहीं है. द गैदरिंग इज द चर्च. ये जो एकत्रित होना वही कलीसिया है. गैदरिंग ऑफ द पीपल हु बिलीव दैट जीसस इज द सन ऑफ गॉड. उन लोगों का इकट्ठा होना जो विश्वास करते हैं कि प्रभु यीशु मसीह परमेश्वर का पुत्र है. और ऑल दोज बिलीव एंड रिसीव दैट जीसस इज गॉड. या सब कोई जो विश्वास करते हैं कि यीशु प्रभु है, परमेश्वर है, उनका इकट्ठा होना कलीसिया है. नंबर थ्री, तीसरा, ए चर्च इट बिलोंग्स टू हिम. ये कलीसिया उसका है, उसका अपना ही है. Nobody can say this is my church, it belongs to me. कोई आकर के ये नहीं कह पाएंगे कि ये मेरा कलीसिया है, ये मेरा है. No man can claim on the church. और कोई मनुष्य कलीसिया के ऊपर हक नहीं जता सकता. We all are working under him. हम सब कोई उसके अधीनता में सेवा काम करते हैं. He has shed blood for this church. उसने अपना खून बहाया इस कलीसिया के लिए. And he has purchased this church by his blood. उसने अपना ही खून बहाकर इस कलीसिया को खरीद लिया. The church belongs to him. ये कलीसिया उसका अपना है. That's why he calls that my church. इसलिए वो इस कलीसिया को मेरा अपनी कलीसिया कहता है. नंबर फोर, चौथा, He builds the church. वो उस कलीसिया को बनाता है. It's a misnomer, it's a wrong expression to say we are building a church, we are building a church. और हम कलीसिया बना रहे हैं, हम कलीसिया बना रहे हैं, ये बोलना भी कभी कभी गलत है. Nobody can build a kalisia, they can build only a building. कोई भी इस कलीसिया को बना नहीं सकते, सिर्फ वो एक इमारत को बना सकते हैं. They can just build a place of worship. वे मात्र एक आराधना का स्थान को बना सकते हैं. They can build it, they can pull it down. वे लोग इसको इमारत को बना सकते हैं या उसको ढा सकते हैं. If somebody would come and pull down a building. कोई आकर के उस इमारत को अगर ढा देंगे, गिरा देंगे. वो कलीसिया को नाश कर दिया, वो कलीसिया को नाश कर दिया. Nobody can destroy a ecclesia. और एकलीसिया को कोई नाश नहीं कर सकता. Ecclesia cannot be destroyed. एकलीसिया कभी नाश नहीं हो सकता. Somebody can pull down a building. कोई इमारत को जरूर गिरा सकते हैं. Even when we want to expand the building, we ourselves pull it down. और जब हम चाहते हैं इस जगह को और बड़ा बनाने के लिए, तो थोड़ा सा तोड़ फोड़ करके उसको और विस्तार बनाते हैं. So nobody can destroy the church, they can only destroy a building. और इसीलिए कोई एकलीसिया को नाश नहीं कर सकते हैं, सिर्फ इमारत को वो लोग नाश कर सकते हैं. So he builds the church. और इसीलिए वो कलीसिया को बनाता है. His ministry. ये उसका सेवा है. It is his function. और ये इसका सेवकाई है. We cannot say I build this church. हम नहीं कह सकते कि हम इस कलीसिया को बना रहे हैं. That's the spirit of Nebuchadnezzar. और ये नबुकदनेज़र का आत्मा है. He's I built this Babylon. मैं बाबिलोन को बनाया. I built this Babylon. वो कहता है कि मैं ही ये बाबिलोन को बनाया हूँ. Then the Lord made him like a beast. और उस समय परमेश्वर ने एक पशु के जैसे उसको बना दिया. Nobody could say, I built this mission. और किसी को ये नहीं कहना है कि मैं इस सेवकाई को बनाया. I built this organization. मैंने इस संस्था को बनाया है. A church is built by God, Jesus. और ये कलीसिया जो है प्रभु यीशु मसीह के द्वारा बनाया जाता है. It's not a building. और इसलिए कोई इमारत नहीं है. It is the assembly of saints. ये संतों का इकट्ठा होना है. It belongs to Jesus. ये प्रभु यीशु मसीह का ही अपना है. And he builds the church. और वही खुद उस कलीसिया को बनाता है. He builds the church upon the revelation that Jesus
is God. और ये कलीसिया उस प्रकाश या प्रगटीकरण पर बनती है कि प्रभु यीशु मसीह परमेश्वर का पुत्र है. And one of the signs, or the only one sign of the church, और कलीसिया का एक चिन्ह जिसको मैं कहूंगा, the gates of hell shall not prevail against the church. अधोलोक के फाटक इस कलीसिया के ऊपर प्रबल नहीं हो सकता. How do we know whether this church is built by Jesus, or built by man, or built by devil? कैसे हम लोग इस बात को समझ पाएंगे कि ये कलीसिया प्रभु यीशु मसीह के द्वारा बनाया गया या कोई मनुष्य के द्वारा बनाया गया या कोई शैतान के द्वारा बनाया गया? If the church is built by man, अगर कलीसिया मनुष्य के द्वारा बनाया जाता है, or if it is built by the devil, या शैतान के द्वारा वो कलीसिया बनाया जाता है, gates of hell shall prevail against them. उसके ऊपर अधोलोक का फाटक प्रबल करेगा. And the sign that a church is built by Jesus, और ये कलीसिया प्रभु यीशु मसीह के द्वारा बनाया गया है करके जो चिन्ह है, gates of hell shall not prevail against the church. अधोलोक के फाटक उस कलीसिया के ऊपर प्रबल नहीं हो सकता. Gates of hell shall not prevail against the church. और इस कलीसिया के ऊपर वो अधोलोक के फाटक प्रबल नहीं हो सकता. Glory be to the Lord's holy name. परमेश्वर की नाम की स्तुति प्रशंसा होवे. And when we talk about the lost chapter at the end of the church, जब हम कहते हैं इस अंतिम अध्याय जो कलीसिया का अंतिम अध्याय है, so there must have been a happy birthday for the church. और जरूर इस कलीसिया के लिए एक शुभ जो जन्मदिन होना चाहिए. So what was the happy birthday of the church? और ये शुभ जन्मदिन तब क्या है कलीसिया के लिए? Historically speaking, ऐतिहासिक रूप में अगर हम बात करते हैं, the church started on the earth on the day of Pentecost in AD 30. और इतिहास में हम देखते हैं कि कलीसिया का जन्म इस संसार में पेंतेकोस्त के दिन में यानी कि AD 30 को हुआ. It was in Jerusalem when the Holy Ghost was sent forth. और ये यरूशलेम में हुआ जब पवित्र आत्मा वहां भेजा गया. But within 30 years, लेकिन 30 साल के अंतर्गत, within 30 years, 30 साल के अंतर्गत this church became a global movement. ये कलीसिया एक विश्व रूपी आंदोलन बन गई. In those days, उन दिनों में, there was no mass media. बड़ा मास मीडिया नहीं था. There was no mass transportation. या ऐसा कोई मास यातायात नहीं थी. 2000 years ago, और 2000 साल पहले, within 30 years, करीबन 30 साल के अंतर्गत, ए स्मॉल मूवमेंट दैट वॉज बॉर्न इन जेरूसलेम, यरूशलेम में एक छोटा सा आंदोलन जो शुरू हुआ, इन द वेस्ट इट वेंट अप टू स्पेन, और देखते हैं पश्चिम देशों में स्पेन देश तक वो पार किया. अमेरिका इज द एक्सटेंशन ऑफ स्पेन, और अमेरिका स्पेन का एक्सटेंशन है. इन दोस डेज द लॉस्ट एंड द वेस्टर्न एंड ऑफ द नोन वर्ल्ड वाज स्पेन. और उन दिनों में उस संसार का छोर बोलने से स्पेन ही कहा जाता था संसार का छोर. इन द ईस्ट, और पूरब में, इट हैज कम अप टू आवर इंडिया, और हमारे भारतवर्ष तक पहुंच गया था. God has got a plan for our nation. परमेश्वर हमारे देश के लिए एक सुंदर योजना रखा है. To our nation, to our Bharat country, और हमारा भारत वर्ष के लिए, हमारे देश के लिए, Christianity was not brought from any Western countries. और कोई भी पश्चिम देश से मसीहियत को नहीं लाया गया. To India, Christianity didn't come from अमेरिका और इंग्लैंड. और भारतवर्ष में अमेरिका से या इंग्लैंड से यहाँ सुसमाचार नहीं आया. जीसस वॉज नॉट एन इंग्लिश मैन, और यीशु मसीह कोई अंग्रेजी व्यक्ति नहीं है. एंड जीसस वॉज नॉट स्पीकिंग इंग्लिश, और प्रभु यीशु मसीह अंग्रेजी बोलते नहीं थे. जीसस नॉट वेयरिंग ए सूट लाइक दिस, प्रभु यीशु मसीह इस प्रकार एक कोट सूट नहीं पहने. जीसस इज फ्रॉम आवर एशिया, और प्रभु यीशु मसीह हमारा आसिया प्रांत के हैं. एंड नो इंग्लिश मैन हैज ब्रॉट दिस क्रिश्चियनिटी टू इंडिया,
और कोई भी अंग्रेजी व्यक्ति मसीहियत को भारतवर्ष में नहीं लाया 2000 years ago 2000 साल पहले 2000 years ago 2000 साल पहले वन ऑफ द डिसाइपल्स ऑफ जीसस प्रभु यीशु मसीह के चेलों में से एक थॉमस केम टू इंडिया उनका नाम थोमा है और वो भारतवर्ष में आए एंड ही केम टू आवर तमिलनाडु और वे हमारे तमिलनाडु में आए एंड इन इंडिया ही शेड हिज ब्लड और वे भारतवर्ष में अपना खून बहाए सो द गॉस्पेल रीच्ड इन इंडिया इवन 30 years back और इसीलिए ये सुसमाचार उसी 30 में यहाँ पहुंच गया हिस्टोरिकली स्पीकिंग इतिहास के अनुसार बिफोर our India could hear about the names of some of the gods of India aur hamare bharat varsh ke devi devtaon ka naam sunne se pehle hi the most ancient god worshipped in India was Jesus Christ sabse sanatan ya prachin देव देवा करके अगर बोलेंगे वो प्रभु यीशु मसीह का नाम को पूजन करते थे The ancient God 2000 years ago God that was worshipped in India is Jesus Christ प्राचीन परमेश्वर यानी कि 2000 साल पहले भी उस यीशु मसीह को हमारे देश में आराधना करते थे Glory be to the Lord's holy name परमेश्वर की नाम की स्तुति प्रशंसा होवे So our God has got a very special plan and program for this nation इसलिए हमारे परमेश्वर के पास हमारे भारतवर्ष के बारे में एक महान योजना है So from this first century और इसलिए इस पहला ईसवी में से The church is progressing और कलीसिया बढ़ती जा रही है But the Lord has got a program for this church परमेश्वर इस कलीसिया के लिए एक सुंदर योजना रखा है And if you read Matthew chapter 13 अगर आप मत्ती रचित सुसमाचार उसका 13वां अध्याय को पढ़ेंगे About the kingdom of God वहां परमेश्वर के राज्य के बारे में Jesus speaks 7 parables प्रभु यीशु मसीह 7 ऐसे दृष्टांतों को कहते हैं And if you read those 7 parables carefully अगर उन 7 दृष्टांतों को आप ध्यान से पढ़ेंगे Jesus speaks about his program about the program for the church age प्रभु यीशु मसीह कलीसिया के युग के लिए अपने कार्यक्रम को वहां कहते हुए हम पाते हैं He speaks about his program for the church और कलीसिया के लिए अपना जो कार्यक्रम है उसको वो कहते हैं You can keep your Bible open for that passage और आप अपने बाइबल को इस हिस्सा के लिए खोल के रखेंगे मत्ती 13वां अध्याय And also you can just get the help of these slides और इन दृश्यों का भी आप मदद ले सकते हैं In the first parable पहला दृष्टांत में a sower is going to sow seeds बीज बोने वाले का दृष्टांत some seeds fell on the path और कुछ बीज जो रास्ते में गिरे some seeds fell on the rock कुछ बीज चट्टानों पर गिरे some seeds कुछ बीज वहां झाड़ियों के बीच गिरे some seeds fell on good ground और कुछ बीज अच्छे जमीन पे गिरे and the seeds which were sown on good ground was able to give an yield 30 times 60 times 100 times और जो बीज उस अच्छे जमीन पर गिरा वो 30 गुना 60 गुना और 100 गुना फल ला सके and seeds fell on the path birds have plucked them रास्ते पे जो बीज गिरे वो पक्षियां आकर के उसको चुग लिए seeds fell on the stone और पत्थर पे जो बीज गिरे they grew वो the shoots came उसका अंकुर निकला but they were scorched लेकिन वो जल गई थी and the seeds sown in the thorny place और वो झाड़ियों के बीच जो उगी they were able to grow कुछ समय तक उग सका but crushed by the thorny bush लेकिन उस झाड़ी के चलते वो वहां दबाया गया बट सीड्स फेल ऑन गुड ग्राउंड लेकिन जो बीज अच्छे जमीन पर गिरे 30 times 60 times 100 times was able to give yield और वो 30 गुना 60 गुना और 100 गुना फल ला सके एंड ही डिडंट स्टॉप विद दिस वन पैराबल और इस एक दृष्टांत के साथ प्रभु ने समाप्त नहीं किया देन ही वेंट टू द सेकंड पैराबल दूसरा एक दृष्टांत को भी उसने कहा इन द सेकंड पैराबल और दूसरा उस दृष्टांत में जीसस टॉक्ड अबाउट अ लैंड और प्रभु यीशु मसीह एक ऐसा जमीन के बारे में बात किए दे आर सोइंग द वीट वहां पे वो लोग उस बीज को बो रहे हैं इन द नाइट
और रात के समय में the robber come or the enemy come and he was showing the tears और देखते हैं कि वहां पे वो जो नफरत करने वाला बैरी है वो रात में आकर के जंगली बीज बो दिया है as the days were going by जैसे जैसे दिन पार हुए slowly they identify seed wheat and the tares were growing together और ये लोग पहचान पाए उस जमीन में कि गेहूं का भी उग रहा है बढ़ रहा है और जंगली झाड़ी भी वहां पे दोनों वहां पे साथ मिलकर के बढ़ रही है so the servants came and told the master और इसीलिए वहां पे वो लोग आकर के मालिक से कहते हैं master मालिक जी shall we just remove this tares क्या हम लोग इस जंगली चीज को निकाल दें and the master said तब मालिक ने no don't remove it नहीं नहीं उसको अभी मत निकालो by removing the tares क्योंकि जंगली उस चीज को निकालते वक्त you may even pluck out the wheat और ये अच्छे गेहूं का जो झाड़ी है उसको भी निकाल दोगे you know why मालूम है क्यों is very very difficult to differentiate between the tares and the wheat क्योंकि उस जंगली बीज और अच्छे बीज के बीच में फर्क कर पाना बहुत मुश्किल होता है कभी कभी इवन द सीजन्ड सर्वेंट्स मे मेक अ मिस्टेक इन फाइंडिंग और डिफरेंशिएटिंग बिटवीन द वीट एंड द टेस्ट और कभी कभी अनुभवी सेवक भी वहां पे गेहूं और उस जंगली बीज के बीच में अंतर को कभी कभी नहीं पहचान पाते Now please listen carefully. अभी आप कृपया ध्यान दीजिएगा Please listen carefully. आप कृपया एकदम ध्यान से सुनिए What Jesus said in that parable is very very important. प्रभु यीशु मसीह ने जो दृष्टांत में कहा यह बहुत ही महत्वपूर्ण है Allow this wheat and tares grow together till the end of the world. और संसार के अंत तक उस जंगली दाने और वहां पे उस अच्छे पौधे को दोनों को बढ़ने दो एट द एंड ऑफ द वर्ल्ड और संसार के अंत में वीट एंड टेस विल बी सेपरेट और ये गेहूं और ये जंगली जो पौधे हैं उसको अलग अलग किया जाएगा दैट विल बी सेपरेटेड बाय एंजल्स और उसको स्वर्गदूत आकर के अलग अलग करेंगे सो देयर इज अ सोइंग टाइम और इसीलिए बोने का एक समय होता सोइंग ऑफ द वीट यानी कि वहां रोपण करने का देयर वाज अ टाइम सोइंग ऑफ द टेस और वहां पे एक ऐसा समय भी हुआ कि वहां जंगली बीज को भी बोया गया देयर विल बी अ टाइम when the wheat and the tares would be separated ek aisa samay bhi hoga jab gehun aur jangli beej ko nikala jayega so he was talking about an end time aur isliye wo antim samay ke bare mein baat kar rahe the please remember I'll explain that later aap is baat ko yaad kijiyega main baad mein isko aur vistarit roop se bataunga now go to the third parable aur tisra jo drishtant hai us par hum jayenge it is not enough just to have 1-2 aur sirf 1-2 drishtant se kafi nahi hai to explain the mystery of the kingdom of god aur parmeshwar ke raj ke bhed ko vistar roop se batane ke liye jesus needed more parables prabhu yeshu masi chahe ki wo aur drishtant bataye parables from what they can see day to day to see in their day to day life aur apne hi jeevan kal mein jisko wo dekh sakte hain usi mein se drishtanton ko prabhu yeshu masi unko he talked about a mustard seed aur ve rai ke dana ke bare mein unko bataya a mustard seed is sown और अगर राय का दाना बोया जाता है, it is a small insignificant seed, वो एक छोटा सा ऐसा दाना है जिसको कोई परवाह नहीं करते फ्रॉम दैट इनसिग्निफिकेंट सीड और जिसके बारे में कोई सोचते नहीं है वैसा दाना से ह्यूज ट्रीज कम एक बड़ा पेड़ अब खड़ा है ए ह्यूज ट्रीज कम अभी एक इतना बड़ा पेड़ खड़ा है एंड ऑल सॉर्ट्स ऑफ बर्ड्स और बहुत सारे नाना प्रकार के पक्षियां गुड बर्ड्स अच्छी पक्षियां बैड बर्ड्स और जो अच्छा नहीं है वैसा पक्षियां क्लीन बर्ड्स अनक्लीन बर्ड्स शुद्ध पक्षियां अशुद्ध पक्षियां ऑल बर्ड्स स्टार्टेड कमिंग टू दैट ट्री और ये सारी पक्षियां इस पेड़ के पास आने लगे इट बिकेम अ ड्वेलिंग प्लेस ऑफ ऑल टाइप्स ऑफ बर्ड्स और ये पेड़ अनेक पक्षियों के लिए घोंसला बनाने का स्थान बन गई इफ यू सी द हिस्ट्री ऑफ द चर्च अगर आप इस कलीसिया के इतिहास ऑन द
on the days of the apostles, और जब प्रेरितों के समय था, they were going to different countries, to different people, they were sowing the seed. वे अलग अलग देशों में जा करके उस सुसमाचार का बीज बो रहे थे. Thomas came to India. और थोमा भारतवर्ष में आए. एंड ही वाज सोइंग द सीड. और वे उस बीज को बोए. इन द लैंड ऑफ आवर भारत. और हमारे भारतवर्ष में वे बीज बोए. द सीड दैट वाज फॉलन ऑन द गुड ग्राउंड्स. और जो बीज अच्छे जमीन पर गिरा. दैट वाज गिविंग 30 टाइम्स 60 टाइम्स 100 टाइम्स. वो 30 गुना 60 गुना 100 गुना फल ला रहा था. पॉल वाज गोइंग टू डिफरेंट प्लेसेस. पौलुस अलग-अलग जगहों में जा रहे थे. दे वेंट अप टू स्पेन. वे स्पेन तक गए. एंड द सीड वाज सोन. और वहां तक बीज को वो बोए. एंड इवन एट द एंड ऑफ द फर्स्ट सेंचुरी. और उस पहला ईसवी के अंत होते होते. एंड वी वर एबल टू सी करप्शन इन द चर्च. हम लोग कलीसिया के अंदर वहां पे भ्रष्ट बातों को देख सकते थे. फॉल्स ब्रदरन केम. हम लोग देखते हैं कि झूठे भाई लोग आए. फॉल्स एवेंजेलिस्ट. झूठे सुसमाचारक. फॉल्स अपोस्टल्स. झूठे प्रेरित लोग. फॉल्स क्रिश्चियंस. झूठे मसीही. सो वीट एंड टेस बिगेन टू ग्रो टुगेदर. इसलिए यहाँ पे गेहूं और जंगली दाने दोनों बढ़ने लगे. इन द लेटर एपिसल्स वी रीड अबाउट वीट एंड टेस इन द चर्च. हम देखते हैं फिर सारे पत्रियों में कि वहां पे गेहूं और जंगली बातें उगने लगी. एंड जीसस सेड. यीशु मसीह ने कहा. द टेयर्स एंड वीट विल ग्रो टुगेदर टिल द एंड. और गेहूं और जंगली बीज दोनों उगेगा अंत तक, संसार के अंत तक. अपेरेंटली वी मे नॉट सी द डिफरेंस बिटवीन वीट एंड टेयर्स. और कभी कभी कोई कोई देख नहीं पाएंगे कि कौन सा अच्छा गेहूं है, कौन सा जंगली दाना है. That is why Paul said. इसलिए पौलुस ने कहा. They are wolves in sheep's clothes. और वे भेड़िये हैं, भेड़ों के रूप में दिखाई देते. Inwardly wolves, outwardly lamb. और वो लोग भीतर तो भेड़िये हैं, बाहर भेड़ के जैसा दिखते हैं. We could never weed them out. हम उनको पार नहीं कर पाते. By trying to weed them out, at times we may even chuck out the wheat. और हम लोग उनको उखाड़ने के उस चक्कर में अच्छे गेहूं को भी उखाड़ सकते. Then he talks about a mustard seed becoming a tree. उसके बाद जैसे हम लोगों ने कहा, राय का दाना एक पेड़ बन गई. This Jesus of Nazareth. इस यीशु मसीह जो नासरत के हैं. He came from a very backward place. और एक ऐसा पिछला वर्ग के उस स्थान से वे आए. Nothing good can come out of that place. और उस स्थान से कुछ अच्छी बातें नहीं निकल सकती. We never knew whether he had a formal education or not. हम नहीं जानते हैं कि वो क्या कई ऐसा पाठशाला में जाकर के पाठ पढ़े या नहीं. In the beginning he had a few fishermen as his followers. और शुरुआत में उनके पीछे कुछ मछुआरे उनके पीछे हो लिए. He didn't write any book. वो कोई किताब नहीं लिखे. He didn't say anything that was totally new. और कोई नया चीज ऐसा करके वे नहीं बताया जो पूर्ण तौर से नया. He was giving only a right interpretation of what is in their Bible. और पुराने नियम में जो बातें हैं उसका सही व्याख्या वे दे रहे थे. He was giving the right interpretation to Vedas. और वेदों वेद के लिए वे सही व्याख्या दे रहे थे. What is said there he explained. और वे उसके बारे में व्याख्या दिए. He wanted to bring light in the lives, in the darkened lives of the people. और जहां अंधकार से भरी हुई लोग थे, वहां पे उनको रोशनी दे रहे थे. He was killed on the cross. और उनको क्रूस पर चढ़ाया गया. The religious system was against him. धार्मिक प्रणाली उनके विरोध में था. The political system was against him. राजनीतिक प्रणाली उनके विरोध में था. When they gave a decree judgment to crucify him. जब उनके विरोध में उनके विपक्ष में वो लोग वहाँ पे न्याय चुकाए. There was nobody to fight for him. उनके लिए कोई लड़ने वाले नहीं थे. There was no revolt. और वहाँ पे कोई प्रकार का बलवा भी नहीं था. There was no road रोका.
और वहां पे कोई सड़क में धरना नहीं किए. देयर वॉज नो बंद. और वहां पे कोई प्रकार का धरना या बंद नहीं था. देयर वॉज नो खलाटा. और वहां पे कोई प्रकार का हंगामा नहीं थी. देयर वॉज नो धरना. और कोई प्रकार का धरना नहीं थी. Nobody revolted against. और कोई भी वहां बलवा नहीं किए. There was nobody to talk for him. उनके बदले में या उनके लिए कोई बात करने वाले नहीं थे. Like a criminal, like a cursed man, he died on the cross. और एक चोर जैसे, एक जो गलत काम किए वैसे, उनके जैसे वहां पे लटके हुए थे. Even his followers didn't attend his burial. और उनके अनुकरण करने वाले भी उनके अंतिम संस्करण के लिए नहीं आए. They all ran away. वे सब कोई भाग गए. But this Jesus, लेकिन ये यीशु मसीह, God rose him from the dead on the third day. परमेश्वर ने उनको तीसरा दिन जिला दिया. Historically, और ऐतिहासिक रूप में, logically, और शास्त्रिक रूप में, with a proof of evidence, और प्रमाणों के आधार पर, in any yardstick it is proved that Jesus rose from the dead. कोई भी माप में ये प्रमाण किया जा सकता है कि प्रभु यीशु मसीह जिंदा हो गया. This Jesus ascended into heaven. ये यीशु मसीह का स्वर्गारोहण हुआ. And he sent down the Holy Spirit. और वे पवित्र आत्मा को भेजे. Some people, those are filled with the Holy Spirit. कोई कोई जो पवित्र आत्मा से भरे हुए हैं. They made this a type of a global movement. वे इस प्रकार का विश्वरूपी आंदोलन को. Nevertheless, there were great oppositions to them. जरूर उनके विरोध में कई बातें उठी थी, लेकिन आंदोलन को जारी रखे. And for two centuries, और करीबन दो ईस्वी तक, in the second and third century, और दूसरा और तीसरा ईस्वी में, by 10 Roman emperors, और करीबन 10 ऐसे रोमी शासकों के द्वारा, they were terribly persecuted. बहुत सताए गए. Millions of Christians were killed. ऐसे लाखों मसीह लोगों को घात किया गया. There was a terrible persecution let loose against the church. और कलीसिया के विरोध में एक महा उपद्रव आई थी. As it was in the days of John, they were sent to an island called Patmos, a very cruel death punishment. जैसे कि यूहन्ना के दिनों में वो पत्मोस का जो टापू है उसमें बहुत सारे मसीहों को भेजा गया. एंड दे वर कीपिंग वेरी बिग कॉल्ड्रम्स. और बहुत बड़े बड़े वहां जगहों को वो लोग रखे थे. एंड दे विल पोर ऑयल. और उसमें वो लोग तेल डालते थे. दे विल हीट ऑयल. और उस प्रकार के बर्तनों में, इतना बड़ा बड़ा बर्तनों में वो तेल डालते थे. एंड दे विल थ्रो क्रिश्चियंस इनटू दैट कॉल्ड्रम. और उसको जला के उस गर्म तेल में मसीह लोगों को गिरा देते थे. क्रिश्चियंस वर थ्रोन इनटू द डेंस ऑफ लायंस. और मसीह लोगों को सिंहों के मांदों में डाला जाता था. दे वर बिहेडेड. और उनका सर कटाया जाता था. Terrible torture against Christians. बहुत प्रकार का सताहट हुई थी. But they could not destroy Christianity. लेकिन वो मसीहियत को खत्म नहीं कर पाए. This mustard seed. और ये राई का जो दाना है. Jesus said. और प्रभु यीशु मसीह ने कहा. It will become a huge tree. ये एक बहुत बड़ा पेड़ बन जाएगी. Something happened in the history. और अचानक वहां पे इतिहास में एक बात को देखते हैं. और एट द एंड ऑफ थर्ड सेंचुरी एंड द बिगिनिंग ऑफ द फोर्थ सेंचुरी. और तीसरा उस ईस्वी के अंत होते होते और चौथा ईस्वी के शुरुआत. देयर केम अ रोमन एम्परर बाय नेम कॉन्स्टेंटाइन. वहां पे एक रोम का शासक आया था जिसका नाम कॉन्स्टेंटाइन है. ही हैड अ विक्ट्री अगेंस्ट हिज एनिमीज In the year 312. 312 AD में उसको एक जय मिला था. So when he became the Roman emperor. और जब वो उस रोम का शासक बना. In 313. और 313 AD में. He gave a decree. He gave an edict. और उसने एक edict of Milan करके दिया था. Edict of tolerance. और इसका मतलब है सहने का वो जो वाचा है. Allow the Christians to worship their own God. और इसीलिए तुम लोग ये मसीह लोगों को आराधना करने दो. Don't torture them. उनको सताओ मत. Don't persecute them. उनको उपद्रव नहीं देना. Allow them to worship their own God. ओ, उनको अपना परमेश्वर की आराधना करने दो. So the edict of tolerance was given in 313 BAD. और इसीलिए AD 313 में इस प्रकार का एक आज्ञा निकला था, आदेश निकला था. So he wanted to know what Christianity is. और आप जानना चाहते हैं.
तत क्या है? So in 325 AD में he called all the Christian leaders. सारे मसीह लोगों को अगुओं को बुलाया उसने. Now they got freedom. और अभी तो उन लोगों को आजादी मिल गई. They started buying own places of worship. अब ये लोग अपने लिए आराधना स्थान के लिए जगह खरीदने लगे हैं. And he was giving some of the basilica, some of the places used for their club activities. To the place of worship. और जिन जिन मनोरंजन स्थानों को वो इस्तेमाल करते थे उसको भी वो दे रहा था ताकि मसीह की आराधना हो. So Christianity is becoming a big tree. This mustard seed is becoming a big tree. अब ये मसीहत एक बड़ा पेड़ बन जा रही है, यानी कि राय का दाना एक बड़ा पेड़ बन जा रही है. So in 325, अब 325 AD में he called all the Christians. इसलिए मसीह लोगों के अगुओं को बुलाया. The leaders to a place called Nicaea. और निसिया करके एक जगह में उनको बुलाया. And he asked them, और उनसे वो पूछा, Tell me what Christianity is. आप मुझे बताओ ये मसीहियत क्या है? So they all were sitting and scrambling, writing the doctrine statements what Christianity is. और इसीलिए वो लोग कलीसिया का क्या क्या बातें हैं उसको लिखा पढ़ी कर रहे थे और वहां पे उपदेश को लिखने लगे मसीहत क्या है. Even today those statements are called Nicene creed. और आज भी उसको नाइसियन क्रीड करके माना जाता है, कलीसियाओं में वो बताया जाता है. In some of the Christian communities every week periodically they repeat this Nicene creed. और कोई कोई कलीसियाओं में इस नाइसियन क्रीड को बार बार लोग दोहराते हैं. In 337 और इसलिए एडी 337 में he was baptized. कॉन्स्टेंटाइन ने बपतिस्मा लिया. And we don't know whether Constantine became a Christian or not. हम नहीं जानते कि सचमुच क्या कॉन्स्टेंटाइन एक मसीही बना या नहीं. But Christianity became world. लेकिन ये मसीहत बहुत फैल गया था. Many of the wrong practices and the festivals what we have got Christianity came into Christianity after the conversion of Constantine. और ये कॉन्स्टेंटाइन जब बपतिस्मा लिया उसके बाद से बहुत सारे गलत गलत अभ्यास मसीहत में, पर्व मनाना, अन्य प्रकार की बातें आ गई. Owning places. और वहां पे एंड मेनी ऑफ द क्रिश्चियंस टुडेस क्रिश्चियन सिंबल्स. और आज के जो प्रतीक जो देखते हैं मसीह में, मसीहत में पाया जाता प्रतीकों को, क्रिश्चियन आइडल्स और मसीह मूर्तियों को, क्रिश्चियन फेस्टिवल्स और मसीह पर्वों को, ऑल दीज थिंग्स केम इनटू क्रिश्चियनिटी आफ्टर हिम. बहुत सारी ऐसी बातें, गलत गलत बातें मसीहत में आ गई थी उनके बाद में. All types of birds. बहुत सारी बातें. Good birds, bad birds. और अच्छी पक्षियाँ और खराब पक्षियाँ. Clean birds. और अशुद्ध पक्षियाँ और शुद्ध पक्षियाँ. Unclean birds. और शुद्ध और अशुद्ध पक्षियाँ. It became a very big tree. ये बहुत बड़ा पेड़ बन गई थी. And something wonderful took place in history. और अद्भुत कुछ हुआ इतिहास में. Especially in Western history. खास तौर से पश्चिम इतिहास में. On 27th February 380. 27 फरवरी 380 में. Approximately 40 years since the death of Constantine. और कॉन्स्टेंटाइन के मरण के बाद करीबन 40 साल बाद an emperor came, his name was Theodosius. और एक व्यक्ति आया जिसका नाम है थियोडोसियस. थियोडोसियस और उसका नाम था थियोडोसियस. दिस थियोडोसियस और ये थियोडोसियस जो है ऑन 27 फरवरी 380 27 फरवरी 380 में मेड क्रिश्चियनिटी The official Roman religion. और रोम राज्य का एक धर्म के रूप में मसीहियत को मान लिया. He withdrew all the support he was giving to the Roman religion or the religion that was called the mystery of Babylon. और बाबलोन के भेद करके उससे पहले जो धर्म था उसके लिए वो लोग ज्यादा मान्यता देते थे, लेकिन अभी मसीहियत के लिए वो लोग जगह दी, मान गए. From that day. उस दिन से लेकर Christianity became a state religion. और मसीहियत एक राज्य का धर्म बन गया. And with a lot of
permutations and combinations. और बहुत सारे मिलन और उस प्रकार का मेल मिलाप के साथ साथ the whole European religion, European Christianity, और पूरा यूरोपियन मसीहत जो है that erstwhile Christianity in Roman Empire, या पूरा रोम का साम्राज्य में जो मसीहत था that became six big Catholics, और छह बड़ा कैथोलिक बन गया. The Catholic means, और कैथोलिक का मतलब है fellowship, संगति, fellowship, संगति. And the first one is Syrian Catholic, और पहला है सीरियन कैथोलिक. And most of the churches in Asia, they were in the Syrian Catholic. और ये जो पुराने हैं ये सीरियन कैथोलिक कहलाते हैं. And on the east we had Babylonian Catholic. और पूर्वी जगह देशों में ये बेबीलोनियन कैथोलिक करके कहते हैं. In the south, और दक्षिण में especially Africa, Egypt, खासतौर से अफ्रीका मिस्र देश, we have got Alexandrian Catholic. वहां पे अलेक्जेंड्रियन कैथोलिक करके कहते हैं. On the west, और पश्चिम में we had Greece and other parts Macedonian Catholic. जहां यूनान है और मकदोनिया है तो ये मकदोनियन कैथोलिक करके Macedonian Catholic. और ये मैसेडोनियन कैथोलिक करके कहते हैं. That Asia Minor Turks in that area we had Galatian Catholic. और जहां आसिया माइनर है वहां पे हम देखते हैं गैलेशियन कैथोलिक हैं. And at the west end we had the Roman Catholic. और फिर वहां पे पश्चिम में रोमन कैथोलिक करके आरसी जिसको कहते हैं. Slowly, धीरे धीरे से the five Catholics, और ये पांच कैथोलिक जो है सीरियन कैथोलिक, ये सीरियन कैथोलिक, बेबीलोनियन, ये बेबीलोनियन, अलेक्जेंड्रियन, अलेक्जेंड्रियन, मैसेडोनियन, और फिर मकदोनिया कैथोलिक, गैलेशियन, और गलतिया का कैथोलिक. ऑल दीज फाइव कैथोलिक्स फेल इन द ईस्टर्न रोम एंड रोमन कैथोलिक वॉज इन द स्ट्रॉन्ग वेस्टर्न रोम. और ये पांचों कैथोलिक वहां पूर्वी रोम में ऐसे ही बढ़ रही थी, लेकिन ये रोमन कैथोलिक जो है वो रोम साम्राज्य में और बढ़ने लगा पश्चिम में. स्लोली द फेलोशिप्स व्हिच वर इन द वीक ईस्टर्न रोम, और धीरे धीरे से ये पूर्वी जगहों में ये जो संगति थी सीरियन, Babylonian, Alexandrian, Macedonian, Galatian. और ये सीरियन, बाबिलोनियन, अलेक्जेंड्रियन, मैसेडोनियन और गैलेशियन. Slowly they all became one Catholic. और धीरे धीरे से ये सब कोई एक कैथोलिक बन गए. And they became a Syrian Catholic. और वे सीरियन कैथोलिक के नाम से जाने जाते हैं. So the Christian fellowship on the eastern Rome was called Syrian Catholic. Christian fellowship on the western Rome was called Roman Catholic. और इसीलिए पूर्वी जो रोम में जो थे वो सीरियन कैथोलिक करके कहलाने लगे, और जो पश्चिम रोम में थे वे रोमन कैथोलिक करके कहना लगे. So western Rome was becoming stronger and stronger and stronger. और इसीलिए जो पश्चिम रोम के जो कैथोलिक हैं वो और भी मजबूत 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 होने लगे. western Rome politically western Rome is becoming stronger and stronger. और ऐसा ये लोग पश्चिमी रोम के थे वो लोग और मजबूत मजबूत और सामर्थ्य होते गए. And the eastern Rome politically became weaker and weaker. राजनीतिक तौर से पूर्वी रोम जो है वो और कमजोर कमजोर होते गए. The Christian Syrian fellowship also became weaker and weaker. और वैसे Roman fellowship became stronger and stronger. हम देखते हैं कि सीरियन कैथोलिक जो है वो और कमजोर कमजोर होता गया, लेकिन ये रोमन कैथोलिक जो है वो और सामर्थ्य होता गया. माई डियर ब्रदर, माई डियर सिस्टर, मेरे प्रिय भाई, मेरे प्रिय बहन, ऑन दिस बैकग्राउंड, और इस पृष्ठभूमि के साथ, everybody was practicing and preaching things as they desire, और जैसे जैसे लोग अपना मनमानी प्रचार करने लगे और अन्य अन्य बातों को ग्रहण करके उसको फैलाने लगे, इन द सिक्स्थ सेंचुरी, और छठवां जो ईस्वी में, देयर वॉज अ बिशप इन रोम बाय नेम ग्रेगरी द ग्रेट. और रोम में एक बिशप आए थे जिनका नाम था ग्रेगरी द ग्रेट. एंड ग्रेगरी द ग्रेट, और ये ग्रेगरी द ग्रेट जो है, ग्रेगरी द ग्रेट, और ग्रेगरी द ग्रेट जो है, ही गेव अ डिग्री, और वे एक आदेश को दिए. बिकॉज पॉलिटिकली रोम वॉज वेरी स्ट्रॉन्ग,
क्योंकि रोम राजनीतिक तौर से मजबूत था. He said only Roman Catholic is the official authenticated Christianity. और यही जो रोमन कैथोलिक है वही औपचारिक और अधिकार पूर्ण ये ही मसीहियत है. Gregory was a good man. ये ग्रेगरी अच्छा आदमी थे. And he made it politically. This is the only authenticated Christianity. और इसलिए वही ग्रेगरी जो है इस बात को बना दिए कि ये आरसी ही अधिकार पूर्ण मसीहियत है. And the successive bishops of Rome are called popes. और उनके बाद से जो लोग बिशप आए उनको पोप करके नाम दिया गया. पोप मीन्स पापा. और पोप का मतलब है पापा. फादर ऑफ फादर्स. और इसीलिए पिताओं का पिता पापा. और इसलिए पापा बोलने से यहाँ पे इसका मतलब है पिताओं का पिता यानी कि दादा. He is the father of all fathers. और इसीलिए सारे पिताओं का वो पिता है यानी कि दादा है. And Roman Catholic became the entire the only one religion, official Christianity of the whole world. और इसलिए विश्व भर में एक ही एक धर्म होना है ऐसा करके इसको रोमन कैथोलिक करके ही वो लोग बता दिए. Slowly, धीरे, the teachings and the practices of the religion called mystery of Babylon, और जो बाबुल का भेद जो धर्म था उसका जो अभ्यास और आदतें, slowly came into the church. धीरे धीरे से वो कलीसिया के अंदर आने लगा. Slowly came into the church. धीरे धीरे वो मसीह कलीसिया के अंदर प्रवेश करने लगा. In Matthew chapter 13, और मत्ती 13वां अध्याय में Jesus gave the fourth parable. और प्रभु यीशु मसीह ने वहां चौथा दृष्टांत को बताया. There was a woman. वहां पे एक स्त्री थी. It speaks about the church. वहां पे उस दृष्टांत में कलीसिया के बारे में. She takes a lump of the unleavened. और वो वहां पे उस खमीर को लेती हैं. That unleavened talks about the leaven. The leaven talks about false doctrines. और खमीर यहाँ पे उस झूठी शिक्षा को दर्शाती है. Because Jesus said the leaven of the Pharisees, Sadducees, etc. और इसीलिए प्रभु यीशु मसीह ने कहा सावधान उन सदुकी और फरसियों के खमीर से करके प्रभु यीशु मसीह ने कहा. So she brought this false teachings. और इसीलिए उस झूठी शिक्षाओं को लेके आई. She brought that lump of the leaven into the unleavened. और वो जो खमीर जिसमें नहीं था उस में उस आटे में उस पसेरी के आटे में उस खमीर को ला करके it made the whole unleavened leaven. और जो खमीर बिना था उसको उसमें वो खमीर डाल करके वो पूरा खमीरा हो गया. थ्रू दिस रोमन कैथोलिक फेलोशिप. और इस रोमन कैथोलिक का जो संगति है उसके द्वारा द होल टीचिंग्स ऑफ मिस्ट्री ऑफ बेबीलोन. और ये पूरा जो बेबीलोन का जो भेद है दोस आइडल्स और वो मूर्तियां द वर्शिप ऑफ वेपन्स ऑफ मर्डर और ये हत्या का जो हथियार है उसका आराधना कीपिंग क्रिश्चियन आइडल्स वेयरिंग क्रिश्चियन आइडल्स और मूर्तियों को मसीह मूर्तियों को रखना उसको पहनना वर्शिपिंग टू सेंट्स और संतों की आराधना करना बेबीलोनियन फेस्टिवल्स और बाबुल की जो पर्व है विद ऑल क्रिश्चियन नेम्स और अन्य अन्य मसीह नामों को दे करके इट केम इनटू द चर्च ये कलीसिया के अंदर ऐसे ही घुस गया. एंड इट मेड द होल चर्च अनलीवन द होल चर्च लीवन और ये पूरा कलीसिया को खमीरा बना दिया. द होल चर्च बिकेम लीवन और इसीलिए पूरा कलीसिया खमीरा बन गया. देन वी रीड अबाउट द फिफ्थ पैराबल और उसके बाद हम लोग पांचवा जो दृष्टांत है उसको पढ़ते हैं. सो फॉर जीसस वन पैराबल वाज नॉट एनफ टू स्पीक अबाउट द किंगडम ऑफ गॉड. एक दृष्टांत से प्रभु यीशु मसीह परमेश्वर के राज्य को पूरा नहीं बता पाए. सो जीसस नीड 2, 3, 4, 5 एटसेट्रा और इसीलिए प्रभु यीशु मसीह को जरूरत पड़ा कि 2, 3, 5 दृष्टांत. दिस किंगडम ऑफ गॉड इज नॉट स्पीकिंग एनीथिंग अबाउट हेवन और ये परमेश्वर का राज्य उस स्वर्ग के बारे में नहीं बता रही है. It speaks about the church. ये कलीसिया के बारे में बता रही है. Because it has got a path.
क्योंकि रास्ता एक राह है, रास्ता है. एंड इट हैज गॉट अ स्टोन और एक पत्थर है. एंड इट हैज गॉट थॉर्न और इसमें कुछ कांटियां हैं. इट हैज गॉट व्हीट एंड टेस और इसमें गेहूं है और गलत बीज हैं. क्लीन बर्ड्स अनक्लीन बर्ड्स, शुद्ध पक्षियां अशुद्ध पक्षियां, लीवन अनलीवन, खमीर बिना और खमीरा. इट इज नॉट एन यूटोपियन हेवन और ये कोई ऐसा स्वर्ग नहीं है. ही स्पीक्स अबाउट द चर्च ऑन द अर्थ, वो उस कलीसिया के बारे में जो संसार में है उसके बारे में बात कर रहे हैं. क्लीन बर्ड्स अनक्लीन बर्ड्स और इसलिए शुद्ध पक्षियां अशुद्ध पक्षियां, वीट एंड टेस और इसलिए वहां पे गेहूं और जंगली जाड़ी, लीवन एंड अनलीवन, यहां पे खमीर बिना और खमीरा. इन द फिफ्थ पैराबल, पांचवा जो दृष्टांत है उसमें, इन द फिफ्थ पैराबल हम लोग देखते हैं पांचवा दृष्टांत में, ही टॉक्स अबाउट ए मैन हु सॉ ट्रेजर इन अ फील्ड और वो एक मनुष्य के बारे में बोलता है जो एक खेत में एक बहुमूल्य खजाना को देखा. He sold everything he had and he bought that field. उसके पास जो भी था उसको बेच करके उस जमीन को वो खरीद लिया. It is a question, how did he know there was a treasure in the field? ये एक सवाल है कि कैसे उसको मालूम हुआ कि उस खेत में वो खजाना है. Father Paul, you got an answer, Father. How did he know that there was treasure in that field? और उस खेत में वो खजाना है करके कैसे आपको मालूम है, Pastor Paul? Do you know how he knew there was treasure in the field? क्या आपको मालूम है कि कैसे उनको मालूम चला कि वहाँ पे उस खेत में खजाना है? It was hidden. छुपा हुआ था. If that land owner had truly known there was treasure in it, he would not have sold that land. अगर उस खेत का मालिक पहले जानता था कि उस जमीन में वहाँ खजाना है, वो उसको नहीं बेचता. How did he know there was treasure in it? कैसे इस व्यक्ति को पता चला कि I asked the Lord many a days. मैं बहुत बार पूछा प्रभु. How did he know? How did he know? प्रभु कैसे उसको मालूम हुआ? कैसे उसको मालूम हुआ? I didn't know. और मुझको मालूम नहीं था. The Lord told me. प्रभु ने मुझसे कहा. That was the revelation. और वो एक प्रकटीकरण है. Eyes have not seen. और ये आंखें नहीं देखी हैं. Hallelujah. Hallelujah. God revealed that to him. परमेश्वर ने उसको उस व्यक्ति को प्रकट किया. God revealed that to him. परमेश्वर ने उस व्यक्ति को उस बात को प्रकट किया था. He sold everything he had. और उसने अपने पास जो कुछ था वो सारी चीजें बेच दी. He bought that land. और उसको उस जमीन को खेत को उसने खरीद ली. That was another stage in Christianity. और मसीहत में और एक स्तर था. The ownership changed. और यहाँ पे वो जो मालिक जो था in वो बदल गया. In the sixth parable, छठवां दृष्टांत में Jesus talked about a merchant. और एक ऐसा वो सौदागर करने वाले के बारे में कहते हैं. Merchant seeking for a pearl. और एक ऐसा सौदागर जो वहाँ पे एक मोती के खोज में आता है. They always merchants want to have profit. और देखते हैं कि जो सौदागरी करने वाले व्यापारी लोग वो मोतियों के खोज में रहते हैं और ज्यादा लाभ के तलाश में रहते हैं. When he saw that pearl, जब ये अनमोल मोती देखा, he sold everything what he had. और इसके पास जो कुछ था वो सब कुछ बेच डाला. And he went and bought that pearl. और जाकर के उस अनमोल मोती को वो खरीद लिया. Because he knew that pearl was much precious. And all the treasure he had. क्योंकि वो जानता था कि उसके पास जितना खजाना था उन सारे खजानों से ये मोती बिल्कुल अनमोल है. He was a merchant. और ये तो व्यापारी था. By selling all he had and buying this pearl. और अपने पास जो कुछ था उसको बेच के इस मोती को खरीदने के द्वारा से. He knew that he could get a greater profit. ये उसको मालूम था कि इसको एक बड़ा लाभ मिल सकता है. He was not making a foolish transaction. वो कोई मूर्खता पूर्ण वहां पे अदल बदल नहीं कर रहा था. Jesus said the seventh parable. उसके बाद प्रभु यीशु मसीह सातवां दृष्टांत को कहते हैं. The last one. और वहां पे आखिरी. Very very important. बहुत बहुत महत्वपूर्ण. And that speaks about, that gives us an idea how to understand the church age and the last chapter of the church. और इसीलिए इस कलीसिया के युग और कलीसिया के अंतिम अध्याय के बारे में समझने के लिए ये हमारा मदद करता है. Listen. ध्यान से सुनिए. The kingdom of God is like a net.
और ये परमेश्वर का राज्य एक जाल जैसा है. एंड इट गेट्स गुड फिश एंड बैड फिश. इसमें अच्छे मछलियां भी मिलती हैं और खराब मछलियां भी मिलती हैं. एंड दे वर ड्रॉइंग दैट नेट टू द शोर. और वे उस जाल को उस किनारे खींच रहे थे. नाउ दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. अब ये बहुत महत्वपूर्ण है. इन द सेकंड पैराबल, दूसरा दृष्टांत में, इन द सेकंड पैराबल, दूसरा दृष्टांत में, जीसस सेड, यीशु मसीह ने कहा, द टेयर्स एंड वीट वर टुगेदर. और वहां पे वो गेहूं और जंगली दाना दोनों एक साथ था. इन द सेवंथ पैराबल, लेकिन सातवां ये जो गुड फिश एंड बैड फिश इन द नेट, अच्छे मछलियां और खराब मछलियां. इन द सेकंड पैराबल, और दूसरा दृष्टांत में, जीसस सेड, यीशु मसीह ने कहा, डोंट सेपरेट गुड फ्रॉम बैड. यहां पे अच्छा और बुरा को अलग अलग ना करो. कर डोंट सेपरेट द वीट फ्रॉम द वीट. और प्रभु यीशु मसीह ने कहा गेहूं और जंगली दाना दोनों को अलग अलग मत करो. कर इन द सेवंथ पैराबल, लेकिन यहां पे सातवां दृष्टांत में, फर्स्ट वी सी दे आर सेपरेटिंग द गुड फिश फ्रॉम द बैड फिश. यहां पे हम देखते हैं कि अच्छी मछलियां और खराब मछलियां दोनों को अलग कर रहे हैं. वी आर एबल टू सी the comparison and the difference between the second and the seventh parable. इसलिए हम लोग दूसरा दृष्टांत और सातवां दृष्टांत के बीच का जो अंतर है उसको हम देख पा रहे हैं. Wheat and tares, यहाँ पे गेहूं और जंगली जाड़ी. Good fish, bad fish, यहाँ पे अच्छे मछली खराब मछलियाँ. Don't separate, वहां पे उसको अलग ना करो. सेपरेट, यहाँ पे अलग करो. नाउ समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ बहुत मुख्य चीज यहाँ पे है. इन द सेकंड पैराबल, दूसरा जो दृष्टांत में, ही सेड, उसने कहा, एट द एंड ऑफ द वर्ल्ड, संसार के अंत में, एट द एंड ऑफ द वर्ल्ड, संसार के अंत में, एंजल्स विल सेपरेट गुड वीट फ्रॉम द वीट फ्रॉम द वीड. स्वर्गदूत आकर के उन गेहूं से यहाँ पे जंगली झाड़ियों को अलग करेंगे. इन द सेवंथ पैराबल दे आर सेपरेटिंग गुड फिश एंड बैड फिश. एंड एज इट वॉज सेड इन द सेकंड पैराबल, बैड फिश आर थ्रोन इनटू द फायर. लेकिन सातवां दृष्टांत में यहाँ पे अच्छे मछली और खराब मछली को अलग किया जाता है. वो खराब मछली को फेंका जाता है. नाउ प्लीज लिसन, प्लीज लिसन, आप ध्यान से सुनिए. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण है. इन द सेकंड पैराबल, दूसरा दृष्टांत में, ही सेड, उसने कहा, द एंड इट वुड बी सेपरेटेड, और वो अंत में वो अलग किया जाएगा. द सेवंथ पैराबल, लेकिन सातवां दृष्टांत, स्पीक्स अबाउट द एंड ऑफ गॉड्स प्रोग्राम फॉर द किंगडम ऑफ गॉड, परमेश्वर का अंतिम कार्यक्रम के बारे में यहाँ बतलाया गया है. And third, fourth, fifth, sixth, और तीसरा चौथा पांचवा छठवां, that speaks about the different phases of God's program for the church. और परमेश्वर के कलीसिया के लिए अलग अलग कार्यक्रम में अलग अलग स्तर के बारे में वहां बताया गया. Then the first parable speaks about the start of the kingdom program. और यहां देखते हैं कि शुरुआत जैसे उस कार्यक्रम का शुरुआत है. We saw that was the apostolic days. देखते हैं कि वो प्रेरितों का दिन था, समय था. Then came the wheat and the tares. उसके बाद आया था वो गेहूं और जंगली झाड़ियों का समय. The church was compromising with the world. और कलीसिया संसार के साथ समझौता कर रही थी. The church was going through a lot of persecution. और कलीसिया बड़ा सताव में गुजर रही थी. In the fourth century. और चौथा ईस्वी में, an edict of tolerance came. वहां पे वो सहने का जो आदेश in आया. 380, और 380 में the church became the state religion of the Roman Empire. कलीसिया रोम का राष्ट्रीय धर्म बन गया. And slowly clean birds and unclean birds started coming to that tree. और धीरे धीरे उस पेड़ में शुद्ध और अशुद्ध पक्षी आने लगे. And the fourth parable, और चौथा जो दृष्टांत, God's program for the church, और वहां पे परमेश्वर का कार्यक्रम कलीसिया के लिए, the leaven is brought into the unleaven,
और जहां खमीर नहीं थी वहां खमीर लाया जाता है। That made the whole unleavened leaven, और पूरा वहां जो खमीर रहित थी उसको खमीरा बना दिया। That was the Roman Catholic Church. और वही था रोमन कैथोलिक कलीसिया। Then the man who saw a field with treasure, और उसके बाद एक मनुष्य जो वहां खजाना को खेत में देखता है, the merchant who was going for a pearl, उसके बाद वो व्यापारी जो मोती अनमोल मोती खरीदने जा रहा था, and the lost chapter, और उसके बाद अंतिम अध्याय, the lost chapter of that program, उस कार्यक्रम का अंतिम अध्याय, the lost chapter of that program, उस कार्यक्रम का जो अंतिम अध्याय, the net that was drawn to the shore with bad fish and good fish, वहां देखते हैं कि वो जाल जो अच्छे मछली और खराब मछली लाया था। Historically speaking, और ये ऐतिहासिक रूप में, the last three parables, ये जो अंतिम तीन दृष्टांत है, they are very very important to understand the last chapter of the church, बहुत जरूरी है कलीसिया के अंतिम अध्यायों को समझने के लिए। So the man who found the land with the treasure, और इसलिए वो व्यक्ति जो वो खेत पाया था उस खजाना के साथ, the merchant was going for a pearl, वो मोती खोजने वाला वो व्यापारी जो था, and the net that was drawn with good fish and bad fish, और वो जाल जो अच्छा मछली और खराब मछली को पकड़ लिया। Historically speak about what church age, और इतिहासिक रूप में किस कलीसिया के युग के बारे में बतलाती है। That's very very important to understand the last chapter of the church, और इसीलिए कलीसिया के अंतिम अध्याय को समझना बहुत जरूरी है। That helps us to know what will be next, और इसीलिए अगला क्या होगा ये चीज समझने में हमारा मदद करेगा। I'll continue that in the next segment of the third topic, the lost chapter of the church, और हमारा अगला भाग में ये जो शीर्षक के तले हम लोग बात कर रहे हैं कलीसिया का अंतिम अध्याय, उसमें लगातार उन बातों को मैं बताऊंगा। Today the world is in the last chapter, और आज संसार अंतिम अध्याय में खड़ी है। The last chapter of Israel is going to begin now, और इज़राइल का अंतिम अध्याय शुरू होने पर है। Brother sister, मेरे प्रिय भाई बहन, where do we stand, हम लोग कहां खड़े हैं। I'll continue in the next segment, मैं आपको अगला भाग में बताऊंगा। God bless you, परमेश्वर आपको आशीष देने पाए।